जैन फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में जानेंगे टुडे इन हिस्ट्री व्हाट हैपेंड दिस डे। देखो नवंबर 25 1961 में क्या होता है। वर्ल्ड फर्स्ट न्यूक्लियर पावर एयरक्राफ्ट कैरिड फर्स्ट कमीशन हुआ था। देखिए देखिए द कमीशन ऑफ ए न्यूपोर्ट न्यूज। देखिए वर्जीनिया ऑन November 25th 1961 USS Enterprise CVN-65 was the world first nuclear aircraft carried. देखिए ordered to the assist the project Mercury program in February जो 1962 का था. He tracked and measures the flight for the first American orbital spaceflight जो Friendship 7. देखिए USS Enterprises was powered by the 8 nuclear reactor. देखिए इसका पावर क्या था, 8 न्यूटन रिएक्टर का पावर.